चलो। नियोनैटन इंसुलेशन हुड अभी कैसे असेंबल करना मैं दिखाता हूँ। पहले ये 2 होल्स का बैक साइड लेना और एक साइड पार्ट और एक ये साइड पड़ता लेगा। ऐसा सेट करने के बाद में फेविबॉन्ड से स्टिक कर लेना। ऐसा साइड में पूरा ले लेने का है फेविबॉन्ड, फोरो साइड। दोनों का लेफ्ट साइड राइट साइड फिट हो गया। अभी ये टॉप पार्ट लेने का है, इसको भी सेम फेविबॉन्ड लगाने का है। ये स्लॉट्स के पास ऐसे फेविबॉन्ड से स्टिक कर लेना। टॉप पार्ट भी सेट हो गया। अभी टॉप पार्ट भी सेट हो गया। अभी एंगलर से नीचे सेट कर लेना। ऐसे ही इसको भी फेविबॉन्ड से स्टिक कर लेना और इस तरफ भी सेम। जो यहाँ पे यूज़ होने के फेविबॉन्ड से स्टिक कर लेना। नियोनैटन इंट्रीब्यूशन हुड रेडी हो गया।